छोटे से वीडियो में आपका स्वागत है। यहीं पे हमारे पास है एक्टिवा 6G। अगर आपके पास है तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। पीछे के व्हील में इसी तरह का एक साउंड आता है। जब भी हम एक्टिवा को आगे पीछे करते हैं तो इसी तरह का घोर आता है, साउंड आता है। तो ऐसे में हमें लगेगा कि इसका गियर बॉक्स जो है वो खराब हो चुका है, बट ऐसा नहीं है। क्लच साइड को हमने ओपन कर दिया है। अब एक बार साउंड सुनाते हैं आपको। अब जैसे हम ये जो कटोरा है इसको बाहर निकाल देंगे और फिर एक बार साउंड सुनाते हैं आपको, तो अब बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है। ये वाला पुराना बेरिंग है और इसकी कंडीशन आप देख सकते हो। नया बेरिंग ये है, इसको फिटिंग करके आपको साउंड सुनाते हैं। नया बेरिंग को फिटिंग कर दिया है। अभी एक बार इसका साउंड सुना देते हैं आपको। तो जैसे कि आपने देखा किसी भी तरह का साउंड नहीं है। अभी इसके बारे में अगर फुल डिटेल्स के साथ वीडियोस देखना है तो हमारी एजी रॉयल वर्क यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे आपको मिल जाएगा, वैसे पे जाके देख सकते हो। ऐसे और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फेसबुक इंस्टा पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर कीजिएगा। थैंक यू।